हाँ तो भाई साहब सबसे पहले आप अपना नाम बताइए। मेरा नाम है बुल्ला, रखता हूँ खुल्ला। और भाई साहब आपका नाम? मेरा नाम है चुटिया, अच्छों की खड़ी करता हूँ मैं खटिया। और भाई साहब आपका नाम जान सकते हैं? मेरा नाम है पोते, जो अपने बाप के भी नहीं होते। और भाई साहब आपका नाम? मेरा नाम है इबू हटेला, माँ मेरी चुड़ैल की बेटी, बाप मेरा शैतान का चेला, खाएगा केला।